Hi, good morning, my dear student. Today we are going to discuss your class 8 SST. Dear student, as you know that we are discussing a very broad topic, that is how were states to be framed. Before this topic, I would like to remind you that we had studied on the other topics like the problems which was faced by India during partition. During that time when India became free from Britishers, a lot of problem to front up the newborn country. The Indian leader, they felt that after Britishers, a united India, a one nation, that would be free. But it not happened. What we had read on history book, we read on history book that after Britishers, after 1947, India divided into two parts, two nations. First India and second Pakistan. My dear student, this was the major problem for both countries, because they were just free from Britishers, because they have no proper resource to manage their problem, because they have no government institution was working properly during that time. Because a lot of, because you can ask the question, when you will ask the question yourself, a lot of because बहुत सारी चीजें आपको खुद मिलेंगी, क्योंकि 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 क्यों क्यों क्यों, आप इन चीजों को देखिए. We had studied also that after the partition, what happened? The 8 million people, 80 लाख लोग, they migrated from Pakistan to India or India to Pakistan. It was the major problem for both countries, India and Pakistan, to manage them, provide them job, provide them shelter. Not only the refugee problem, but also the problem of the princely states. 565 princely states, more than 565 princely states, they were also free from Britishers during that time. It was the major task for the nationalist leader to merge them in India. And thereafter, a major population, 365 million people, they belong to different class, different caste, different community, different creed, different race, different language, different dress, different festivals, customs, rituals, everything is different. Some were black, some were whites, some were long, some were small. Some wear dhoti kurta, some wear lungi, some wear pant shirt. And my dear student, if you will observe the diversity of India, you can easily understand what I'm saying. That is what I'm saying, my dear student. That was the problem, that was the actual problem. Minority problem also. Minorities, they feel unsecure in India. They feel not secure. My dear student, accept it, other problems which we studied on our chapter. And the topic, the constitution, is written. In this topic, we also studied the points. फीचर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, फिर भी स्टडीड कि क्या क्या फीचर्स थे. फर्स्ट फीचर विच आई टॉट यू दैट द एडल्ट फ्रेंचाइजीज, सेकेंड फीचर इक्वलिटी बिफोर लॉ, थर्ड फीचर्स द स्पेशल प्रिविलेजेस फॉर द डिप्रेस्ड क्लास पीपुल और डिसएडवांटेजियस पीपुल, थ्री फीचर्स. एक्सेप्टेड अदर फीचर ऑल्सो in our constitution, which was given by
डिस्कशन विच हैपेंड ऑन आवर कॉन्स्टिट्यूशंस बाय आवर हमारे संविधान के द्वारा दिया गया आवर कॉन्स्टिट्यूट असेंबली द डिस्कशन डिबेट ऑन द एवरी एंड ईच पॉइंट व्हिच इज इंपॉर्टेंट फॉर द सिटीजन ऑफ इंडिया आइदर दे लिव इन सिटी और दे लिव इन कंट्री साइड्स और जंगल और विलेज आई मीन टू से दैट फॉरेस्ट द पोलिटिकल राइट्स इकोनॉमिकल राइट्स सोशल इक्वलिटी सोशल राइट्स आल्सो आई होप यू हैव रिमेंबर कि वी आर व्हाट वी आर अंबेडकर सेड वी आर अंबेडकर सेड दैट ऑफकोर्स इट इज ट्रू दैट वी आर नॉट डिस्क्रिमिनेट एनी वन ऑन द बेसिस ऑफ पोलिटिकल राइट्स एवरी वन हैव इक्वल पोलिटिकल राइट्स इट मीन्स इन द डेमोक्रेसी एनी वन हैव वन वोट वन वैल्यू वन वोट वन वैल्यू इट प्रूव दैट एवरी वन हैव इक्वल राइट सभी के पास समान अधिकार है बट बी आर अंबेडकर ही वॉज मोर ट्रबल्ड हैविंग सीन द कंडीशन ऑफ द डिप्रेस्ड क्लास ही टोल्ड द प्रेसिडेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूट असेंबली डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद व्हेन ही वॉज गिविंग द जब संविधान को सौंप रहे थे तो उन्होंने कहा था कि हम भले ही आज संविधान का निर्माण कर लिए हमने भले ही आज संविधान बना लिया लेकिन हमारे सामने एक सबसे बड़ी समस्या है एक समाज की इस वर्ग जो आज पिछड़ा है जब तक सामाजिक समानता नहीं मिलेगी जब तक आर्थिक समानता नहीं मिलेगी तब तक राजनीतिक समानता के कोई मायने नहीं है ये अपने में पूरी तरीके से अर्थपूर्ण नहीं होगा मीनिंगफुल नहीं होगा पॉलिटिकल राइट्स जब तक उनको सोशल इक्वलिटी राइट्स नहीं मिलते जब तक उनको इकोनॉमिकली बेस पे मजबूत नहीं बनाया जाता एंड वी आल्सो स्टडीड द टॉपिक स्टेट बनाम सेंटर कौन पावरफुल होगा स्टेट सेंटर पावरफुल होगा कि सेंटर पावरफुल होगा और हमने कहा था वहां पे देखा कि कुछ लोग जो साउथ के लोग थे मैसूर के कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली मेंबर और मैंने बात की आपसे कि मद्रास के कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली मेंबर दे डिस्कस दैट इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस कि हमें अपने लिए एक ऐसे संविधान हमें अपने लिए एक ऐसे राज्य हमें अपने लिए एक ऐसा केंद्र चाहिए जो राज्य को अधिक पावर दे स्टेट को ज्यादा इंपॉर्टेंस दे दैट इज व्हाट आई एम सेइंग माय डियर स्टूडेंट और फिर हमने उस पर कल लास्ट क्लास में चर्चा की थी कि किस तरीके से यूनियन लिस्ट कॉन्करेंट लिस्ट और स्टेट लिस्ट बना यूनियन लिस्ट में सब्जेक्ट निर्धारित कर दिए गए कि इतने विषयों पर सेंटर कानून बनाएगा मैंने आई थिंक इफ यू रिमेंबर मैंने बताया था आपको 66 हो गए थे कॉन्करेंट लिस्ट 46-52 हो गए थे स्टेट लिस्ट तो अब इन सारी चीजों पे हमने बात की थी कि अब ये तय था कि इतने विषयों पे काम अपने क्षेत्र में रहकर लोग कानून बनाएंगे ओके लेट अस कम एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड आवर नेक्स्ट टॉपिक हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है क्लास एट SST चैप्टर इंडिया आफ्टर Independence. India after independence. Topic which we are going to read. आज जो हम टॉपिक पढ़ेंगे How were states to be formed?
हाउ आर स्टेट्स टू बी फॉर्म, राज्य कैसे बने, ये टॉपिक है हमारा आज का। हम लोग आज इस पर बात करेंगे, वी विल ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस टॉपिक। राज्य कैसे बने, स्टेट कैसे बना, हाउ वर स्टेट्स टू बी फॉर्म्ड। माय डियर स्टूडेंट, दिस स्टोरी इज वेरी इंटरेस्टिंग। As you know that nowadays, how many state in India and territory state? चलिए, this is your homework. आप एक map draw करिए इंडिया का, और map में आप उन प्रदेशों को दिखाइए जो भारत में पहले थे, और उन राज्यों को बताइए जो territory state के रूप में थे। जैसे भारत स्वतंत्र हुआ तो कितने territory, कितने चले, 14 states थे और 6 टेरिटरी स्टेट्स। चौदह राज्य और 6 केंद्र शासित राज्य जब भारत स्वतंत्र हुआ तब बने, 14 स्टेट्स बने। चलिए, अभी तो हम स्टेट्स कितने बने इसकी हम बात नहीं कर रहे, अभी हम बात कर रहे हैं राज्य कैसे बने। आई होप कि आप लोगों ने अपनी बुक पढ़ी होगी, आई होप कि आपने प्रीवियस वीडियो देखे होंगे, और मेरा ऐसा विश्वास है कि आप लोगों ने ऑनलाइन क्लासेस में इसको पढ़ा होगा। आई टॉट यू दिस चैप्टर, दिस टॉपिक मैंने इसे पढ़ाया था। अगेन दिस इज माय रिवीजन क्लास, सो दैट्स व्हाई आई एम गोइंग टू डिस्कस अगेन फॉर योर डिमांड। चलिए देखते हैं कहाँ से शुरू करता है, कौन कौन से टॉपिक है। ओके, आई थिंक एवरी वन हैव बुक, सभी के पास बुक होंगे, तो प्लीज कम एंड ओपन द पेज नंबर 165। आपके बुक में, ओल्ड बुक में 165 पे है, चैप्टर 12 है ये, न्यू बुक में चैप्टर 10 है ये, और पेज नंबर न्यू बुक के अकॉर्डिंग आप चेक कर लीजिएगा। दिस इज लास्ट चैप्टर इन हिस्ट्री बुक। ओके, इन एसएसटी द हिस्ट्री बुक द लास्ट चैप्टर इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंस, ओल्ड बुक चैप्टर 12, न्यू बुक चैप्टर 10। ओके, सो देयर शुड बी नो कंफ्यूजन इन योर माइंड, आपके दिमाग में इस तरह का कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। चलिए देखते हैं, कहता हाउ आर स्टेट्स टू बी फॉर्म्ड। यहां पे एक वर्ड का इस्तेमाल किया है, लिंग्विस्टिक्स। लिंग्विस्टिक का मतलब क्या होता है, रिलेटिंग टू लैंग्वेज। लिंग्विस्टिक इट मीन्स रिलेटिंग टू लैंग्वेज। ओके, बैक इन द 1920s द इंडियन नेशनल कांग्रेस द मेन पार्टी ऑफ द फ्रीडम स्ट्रगल हैड प्रॉमिस्ड दैट वंस द कंट्री वोन इंडिपेंडेंस ईच मेजर लिंग्विस्टिक ग्रुप वुड हैव इट्स ओन प्रोविंसेस। हाउएवर आफ्टर इंडिपेंडेंस द कांग्रेस डिड नॉट टेक एनी स्टेप टू ऑनर दिस प्रॉमिस, फॉर इंडिया हैड बीन divided on the basis of religion, despite the wishes and effort of Mahatma Gandhi, freedom had come not to one nation but two nations. As a result of the partition of India, more than 1 million people had been killed in riots between Hindu and Muslims. Could the country afford further the division on the basis of language? Both Prime Minister Nehru and Deputy Prime Minister Vallabhbhai Patel were against the sorting of linguistic seats and linguistic states. Both Deputy Prime Minister Vallabhbhai Patel and Prime Minister Pandit Jawaharlal Nehru both opposed this demand on the basis of the language separate should be formed. Why? Because as you know that ki India was divided on the communal basis, dharma ke aadhar pe bantwara kiya gaya tha, that was the main reason. Kehte both Prime Minister Nehru and Deputy Prime Minister Vallabhbhai Patel were against the certain in the linguistic states after the partition. Nehru said the disruption
disruptionist tendencies had come to the fore. To check them, the nation had to be strong and united. Or as Patel put it, what Patel said? Patel said that the first and the last need to India at the present moment is that it should be made a nation. Everything which help the growth of nationalism has to growth of nationalism has to go forwarded, and everything which throw obstacles in its way has to be rejected. We have applied this test to linguistic provinces also, and by this test, in our opinion, they cannot be supported. My dear student, these all I discussed in your previous classes. मैंने आपके previous classes में सारे points पे विस्तार से चर्चा की थी. I told you that what the condition of our country during it faced the partition on the communal base. Of course, this problem started the promises of Congress Party. During 1920, the Congress session which happened in Nagpur. The Congress session in Nagpur, 1920, Congress Party promised that if we won independence from Britishers, then Congress Party favored state should be formed on the basis of language. But what happened after independence? After independence, the situation was totally changed. According to recent circumstances and conditions, the nationalist leader, the Congress Party, Pandit Jawaharlal Nehru, Sardar Vallabhbhai Patel, Abul Kalam Azad, Khan Abdul Ghaffar Khan, a lot of Congress nationalist leader, they felt that if the state would be formed on the basis of language, it may be possible that our nation divided into different states and different separate country. This is dangerous for the integrity of our nation. They failed. कांग्रेस पार्टी 1920 के कांग्रेस अधिवेशन में इस बात को कह रही थी. उसने कहा था कि यदि भारत स्वतंत्र हुआ अंग्रेजों से तो भाषा के आधार पर राज्यों का गठन किया जाएगा, भाषा के आधार पर राज्य बनेंगे. लेकिन भाषा के आधार पर राज्यों का बनना स्वतंत्रता के बाद कांग्रेस ने इस अपने वादे पे ध्यान नहीं दिया. कांग्रेस पार्टी ने इस चीजों पर ध्यान इसलिए नहीं दिया क्योंकि उसने अभी तुरंत ही हुए भारत और पाकिस्तान के बंटवारे को देखा था जो धर्म के आधार पर हुआ था. नेशनलिस्ट लीडर ये नहीं चाहते थे कि कहीं भाषा के आधार पर अगर हम राज्यों को बांट दें तो कल को ये राज्य स्वतंत्र होने की आकांक्षा करने लगे, इच्छा रखने लगे, महत्वाकांक्षा पाल लें. इसीलिए दोनों नेता, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर, दोनों इस बात का विरोध कर रहे थे. पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा कि आज सबसे जरूरी चीज क्या है देश के लिए, कि जो भी हमारे सामने प्रॉब्लम्स हैं उन्हें सॉल्व किया जाए. और दूसरी समस्या, दूसरे जो हमारे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर्स थे, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर सरदार वल्लभ भाई पटेल, उन्होंने कहा कि आज हमारे सामने हम सभी लोगों को उन चीजों पर ध्यान देना चाहिए जो देश की एकता और अखंडता को बनाए रखने के लिए काम करे. हमें उनको फेवर करना चाहिए और हमें हर उस चीज का विरोध करना चाहिए जो भारत की एकता और अखंडता के अगेंस्ट हो. भारत की एकता और अखंडता, यूनिटी एंड इंटीग्रिटी के अगेंस्ट जो भी चीजें हैं उन्हें किक डाउन करना चाहिए, ऐसे सारे ऑब्स्टिकल्स को निकाल देना चाहिए. ये दोनों बातें कह रहे थे. लेकिन क्या हुआ 1952? ओके, यहां डेट अगर आप लिखेंगे तो कांग्रेस
कांग्रेस सेशन 1920 जब लैंग्वेज के आधार पे स्टेट की बात कांग्रेस ने कही, कांग्रेस ने मानी। फिर अगला डेट 1952-1947, अगला डेट जब इंडिया एज ए फ्री नेशन बना और पार्टीशन हुआ। पार्टीशन हुआ और फिर कांग्रेस लीडर्स के द्वारा डिनाइड की गई स्टेट की मांग, लैंग्वेज बेस्ड स्टेट की मांग को डिनाइड कर दी गई। और फिर आया 1952 नेशनल इलेक्शन, ओके। अब यहां पे नेशनल इलेक्शन आ गए, नेशनल इलेक्शन चुनाव हुए। नेशनल इलेक्शन 1952 का चुनाव हुआ। अब यहां पे चुनाव के समय जब पंडित जवाहरलाल नेहरू मद्रास प्रांत पे पहुंचे तो मद्रास में चुनाव के कैंपेन के दौरान पंडित जवाहरलाल नेहरू का तीव्र विरोध किया गया, तीखा विरोध हुआ, कौन को काले झंडे दिखाए गए। और ये काले झंडे इसलिए दिखाए जा रहे थे कि कांग्रेस पार्टी अपनी बात से मुकर रही थी। इसी समय एक नेता का नाम आता है, बुक में है पेज नंबर 165 पे देखिए, नाम है पोट्टी श्रीराम मुलु, नाम है इनका पोट्टी श्री राम मुलु। पोट्टी श्री राम मुलु कहां के थे, किस चीज की मांग कर रहे थे, ये कन्नड़ लैंग्वेज की, कन्नड़ लैंग्वेज की। क्या थे ये, गांधीवादी लीडर थे, गांधीवादी विचारक थे, गांधीवादी नेता थे। इन्होंने हंगर स्ट्राइक किया और 56 डेज के बाद पुट्टी श्रीरामलु की मृत्यु हो जाती है। पंडित जवाहरलाल नेहरू का विरोध तो हो ही रहा था, गांधीवादी लीडर पुट्टी श्रीरामलु लैंग्वेज के आधार पर, भाषा के आधार पर राज्य बनाने के लिए अड़े थे और भाषा के आधार पर राज्य बनाने की मांग जोर पकड़ रही थी। साउथ के सारे राज्यों में जगह जगह स्ट्राइक चल रहे थे, तोड़फोड़ हुई, आगजनी हुई, भाषा के आधार पर राज्य बनाने की मांग की गई। और फिर ये मांग उस समय और चरम पे पहुंच गई जब 56 डेज के बाद पुट्टी श्रीरामलु की मृत्यु हो गई। पुट्टी श्रीरामलु मर गए, देश में भयंकर दंगे हुए, राज्य भाषा के आधार पर राज्य बनाने की। और अब जाके क्या हुआ, 1952 के इलेक्शन के बाद इस बात को महसूस किया किसने, पंडित जवाहरलाल नेहरू। और फिर पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसके आधार पे एक एसआरसी बनाया, एसआरसी स्टेट रिग्रेशन कमेटी। तो जो राज्य फिर से बनाने के लिए जो कमेटी बनी, एसआरसी कमेटी
तीन मेंबर बने इसके, तीन मेंबर में एक थी फजल अली, फजल अली जस्टिस थे, इसके अलावा हृदयनाथ कुंजरू, हृदयनाथ कुंजरू और इसके अलावा एक और इसके मेंबर बने फजल अली हृदयनाथ कुंजरू एंड देन आफ्टर एक मेंबर और थे इसकी आई विल टेल यू। तो कमेटी बनी और 1953 दैट वाज द टाइम 1953 लैंग्वेज बेस्ड स्टेट आंध्र प्रदेश पहला राज्य था जो भाषा के आधार पर बना। इस तरह से नए राज्य के गठन की शुरुआत हो गई। राज्य पुनर्गठन आयोग SRC कमीशन राज्य पुनर्गठन आयोग ने अपनी संस्तुतियां दी और फिर इससे गठन हुआ। चलिए देखते हैं क्या कहता है। कहता है कि दैट द कांग्रेस लीडर वुड नाउ गो बैक ऑन देयर प्रोमिसेस क्रिएटेड ग्रेट डिसअपॉइंटमेंट द कन्नड़ स्पीकर मलयालम स्पीकर्स द मराठी स्पीकर्स हैड ऑल लुक्ड फॉरवर्ड टू हैविंग देयर ओन स्टेट्स। द स्ट्रॉन्गेस्ट प्रोटेस्ट हाउएवर केम फ्रॉम द तेलुगु स्पीकिंग डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ व्हाट वाज द मद्रास प्रेसिडेंसी व्हेन द नेहरू वेंट टू सॉरी यहां पे मैंने कन्नड़ लिखा है, इसको आप तेलुगु लिख दें, तेलुगु। ओके तेलुगु। कहता व्हेन नेहरू वेंट टू कंपेन देयर ड्यूरिंग द जनरल इलेक्शन ऑफ 1952 ही वाज मेट विद द ब्लैक फ्लैग एंड स्लोगन डिमांडिंग वी वांट आंध्रा। इन अक्टूबर ऑफ दैट ईयर द वेटरन गांधीयन नेम्ड पोट्टी श्री रामलू वेंट टू हंगर स्ट्राइक डिमांडिंग द फॉर्मेशन ऑफ आंध्रा स्टेट टू प्रोटेक्ट द इंटरेस्ट ऑफ तेलुगु स्पीकर्स एट द फास्ट वेंट ऑन अट्रैक्टेड मच सपोर्टर द हड़ताल्स एंड द बंद वर ऑब्जर्व इन द मेनी टाउन्स। इन 15 दिसंबर 1952 58 डेज 58 दिन, कहीं कहीं ये 56 है, कहीं कहीं ये 58 डेज लिखा हुआ है, 56 दिन कहीं कहीं 58 दिन जो भी था, 58 डेज इनटू द फास्ट पोट्टी श्री रामलू डाइड एज ए न्यूज़पेपर पुट इट द न्यूज द पासिंग अवे ऑफ द श्री रामलू द इनगल्फ्ड एंटायर आंध्रा इन चॉइस। द प्रोटेस्ट वर टू सो वाइड स्प्रेड एंड इंटेंस दैट द सेंट्रल गवर्नमेंट वाज फोर्स्ड टू गिव इनटू द डिमांड। Thus, on 1st October 1953, the new state of Andhra came into being, which subsequently became Andhra Pradesh. अब यहां से आंध्र प्रदेश राज्य का गठन हो गया। After the creation of Andhra, other linguistic communities also demanded their own separate state. A state reorganization commission, SRC, state रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन SRC जिसको मैंने शॉर्ट फॉर्म में कहा, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन वाज सेट अप व्हिच सबमिटेड इट्स रिपोर्ट 1956 रिकमेंडिंग द रिवॉर्डिंग ऑफ द डिस्ट्रिक्ट एंड प्रोविंशियल बाउंड्रीज टू फ्रॉम द कंपैक्ट प्रोविंसेस ऑफ आसाम बंगाली उड़िया तमिल मलयालम कन्नड़ एंड तेलुगु स्पीकर्स रिस्पेक्टिवली। द लार्ज हिंदी स्पीकिंग रीजन्स ऑफ नॉर्थ इंडिया वाज आल्सो टू बी ब्रोकन अप इनटू द सेवरल स्टेट्स। अ लिटिल लेटर देन 1960
द bilingual state of Bombay was divided into separate states for Marathi and Gujarati speakers. In 1966, the state of Punjab was also divided into Punjabi and Haryana. The former for the Punjabi speakers, who were also mostly Sikh, the latter for their race, who spoke not Punjabi, but the version of Haryanvi Hindi. इस तरीके से भाषा के आधार पे तमाम सारे राज्यों का गठन होने लगा. माय डियर स्टूडेंट, आज के लिए इतना ही. फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में. बातें करेंगे प्लानिंग कमीशन पे. भारत की स्वतंत्रता के बाद जो प्लानिंग कमीशन है उस पर क्या हुआ. गुड बाय एंड टेक केयर.